सो गाइस मैं चैलेंज करता हूँ कि एक राउंड में मैं सिर्फ 5 गोली यूज़ करूँगा। अगर 5 गोली में नहीं मरता बंदा तो मैं खुद जो गाइस ये चैलेंज मुझे सब्सक्राइब करो। रन हो गया, बाकी का 3 रन भी निकाल लूँगा। तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करो गाइस। ओपी बनाना एक गोली हो गई। देखो गाइस 2 गोली के अंदर में बंदा खत्म। अभी आप लोग बोलेंगे पैनल यूजर। सो गाइस ये कुछ पैनल वेनल रोनी भाई का काम है। तीन और 2 गोली बचा है। चार सो गाइस 5 गोली के अंदर नहीं मारती है। सो गाइस अब ये लास्ट राउंड है। लास्ट राउंड में देखते हैं क्या होता है। सो गाइस ये कंफर्म कि ये कंप्लीट होगा, ये मेरा चैलेंज है। सो गाइस आप इस चैनल को सब्सक्राइब करो। कर लेगा इसका तो मैं किंग हूँ, अब ये बोलते हैं।